मॉर्निंग। मैं अभिनय आनंद फिर से आप लोगों के सामने एक और ज़बरदस्त वीडियो लेके। और आज का जो वीडियो है, मैं नहीं रहूँगा, हमारे साथ एक ऐसे सर हैं जिनकी एज अभी लगभग 75 साल के आसपास हो रही है। और उन्होंने वेस्टीज़ हल्के हल्के तरीके से करना स्टार्ट करा है। और ऐसा इसलिए करा है, पैसे से उन्हें उतना लोभ नहीं है, बस क्योंकि इन्हें एक ऐसी प्रॉब्लम थी जो कि इनका बहुत ही लंबे समय से था। इन्होंने बताया कि यानी जन्म से ही इन्हें ये प्रॉब्लम था, लेकिन बहुत जगह से इन्होंने इलाज करवाया, इसका कोई इलाज नहीं हो रहा था। और ये जो प्रॉब्लम थी, ये सांस की प्रॉब्लम थी, ब्रीदिंग प्रॉब्लम थी, दम्मा भी जिसे कहते हैं हम लोग। बहुत से डॉक्टर के पास इसका इलाज करवाने के लिए ये गए हुए थे, लेकिन कोई इलाज नहीं हुआ था। और डॉक्टर ने कहा था कि आप जब तक ज़िंदा रहेंगे तब तक ये दवाई खानी पड़ेगी। तो चलिए हम सर के जुबानी सुनते हैं कि उनका कैसा एक्सपीरियंस रहा वेस्टीज़ को लेके, और मार्केट में जो लोग हैं वो क्या क्या बोलते थे। तो चलिए सर चलते हैं सर के पास। जी सर, आपका नाम? नईमुद्दीन। अच्छा, कहाँ से आए हैं? नौगछिया मक्का तकिया से। नौगछिया मक्का तकिया से। तो बताइए कैसे कैसे वेस्टीज़ के बारे में कैसे जाने, और पहले क्या था, किस दिक्कत से आप पहले से थे? मैंने जन्मे से हमको था दम्मा पेशेंट। अच्छा। लेकिन कुछ दिन के बाद ऐसा हो गया कि हम चल भी नहीं सकते थे। अच्छा, सांस की प्रॉब्लम की वजह से नहीं चल पाए थे? नहीं। अच्छा, बहुत ज़्यादा बहुत ऐसे कि सब भी कहता था कि अब मर जाओगे। अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ, इतना था। लेकिन सुनील सर जो पहुँचे ना, ठीक है, इसकी मर तो जाओ नहीं करेंगे, लेकिन इसको प्रॉब्लम आप कीजिए। अच्छा। तो उसी से हम शुरू किए। कितने दिन से था ये दिक्कत? दिक्कत तो कहे ना कि जन्मे से था। अच्छा, जन्मे से था। हाँ। अच्छा, कितना दिन खाए यहाँ का दवाई? 1 साल से ऊपर खा गए। 1 साल के आसपास खाए। अभी पूरा ठीक है? हाँ, अभी तो पूरा। अभी भी खा रहे दवाई? हाँ, अभी एसनोफिलिया के ले जा रहे ना। अच्छा, देखिए यानी ये 75 साल के एज में, और ये इन्होंने जो प्रोडक्ट यूज़ किया, इनको ट्रस्ट हुआ। तब अभी देखिए बहुत सारे प्रोडक्ट ये लेके जा रहे हैं अपने लोगों के लिए, जो कि अब ये सोचते हैं कि मैं ठीक हो सकता हूँ तो मैं अपने लोगों को भी ठीक कर सकता हूँ। हाँ। इसी वजह से अब देख पा रहे हैं कि 75 के एज में भी बहुत अच्छे से वर्क कर रहे हैं। और पैसे का तो चलिए पैसे की बात की है, लेकिन यहाँ पे लोगों को इन्होंने स्वस्थ करने का एक निर्णय लिया था, जो कि बहुत ही अच्छा बात है। तो अभी तक और भी कितने लोगों को आप यहाँ से ठीक करे हैं? यहाँ से ठीक किए कम से कम 7 आदमी को। 7 आदमी को? हाँ। अच्छा, कौन कौन से बीमारी को लेकर? उसका बीमारी था जो कि पखाना करने के लिए बैठ नहीं सकता था। अच्छा अच्छा, गठिया का दिक्कत? हाँ। अच्छा, घुटने में दर्द? हाँ। ठीक है। उसके बाद एक ठो को ऐसा गठिया वाला ऐसा हो गया कि वो खटिया पर से उठ नहीं सकता। अच्छा अच्छा, यानी गठिया वाले को? हाँ, उसको भी। आपका तो नाम बताया नहीं, आपका नाम? नईमुद्दीन। नईमुद्दीन सर। चलिए, मजा आया आपसे बात करके। आपका ये वीडियो हो सकता है कि बहुत सारे लोग देखेंगे और वेस्टीज को और भी आगे बढ़ाने का काम करेंगे। चलिए, तो दोस्तों देखा आपने, यहाँ पे सिर्फ वेस्टीज ही नहीं बोलता है, वेस्टीज के प्रोडक्ट्स बोलते हैं। वेस्टीज के लोग तो बोलते ही हैं, लेकिन उसके जो प्रोडक्ट्स हैं वो A1 क्वालिटी के। और वेस्टीज आज इतनी रफ्तार में क्यों आगे बढ़ रही है, इसका रीज़न सिर्फ है वेस्टीज के क्वालिटी प्रोडक्ट। बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम्स हैं जिस पे वेस्टीज बहुत अच्छे से वर्क करती है। इसके प्रोडक्ट्स A1 क्वालिटी के हैं, वो तो आपको पता ही है अगर आपने यूज़ करा होगा। हाँ, बहुत सारे ऐसे भी प्रॉब्लम है, कभी कभी रिजल्ट नहीं होता है, तो 100% रिजल्ट कहीं पे भी नहीं है। कहीं कहीं पे हो सकता है कि वेस्टीज के कुछ प्रोडक्ट्स आपको काम ना करें, तो इससे निगेटिव आप नहीं सोच सकते हैं, क्योंकि वेस्टीज के ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं जो कि अनगिनत बीमारियों पे काम कर चुके हैं। तो ये वीडियो जितना हो सके शेयर करें अपनी टीम में, क्योंकि लोगों को जानने की ज़रूरत है। और आप लोग जानते हैं कि सांस की प्रॉब्लम बहुत ही ख़राब प्रॉब्लम होती है, आदमी की जान तक जाती है उससे अगर ज़्यादा बढ़ जाए तो आप ये जितना ज़्यादा उसके वेस्टीज शेयर करें। और हाँ, अगर आपको जानना है इस चीज़ के बारे में, अगर आप नए हैं यहाँ पे, आपको पता नहीं वेस्टीज के बारे में, आप ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, या फिर नीचे जो नंबर शो कर रहा है उस पर कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा कि आप लोगों के भी हेल्थ का मैं ख्याल रख सकूँ। आज के वीडियो के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, विश यू वेल्थ।